क्या तुमने कभी सोचा है कि एक कौवा भी बोल सकता है? बिल्कुल हमारी तरह, पापा, काका, बाबा, मम्मी, इस तरह से। ये रिपोर्ट काफी शॉकिंग है, लेकिन सच में एक ऐसा ही बोलने वाला कौवा इंटरनेट के ऊपर जम के वायरल हो रहा है। यहाँ तक कि BBC ने भी उसके ऊपर रिपोर्ट छाप दी है। दरअसल ये बोलने वाला कौवा महाराष्ट्र के पालघर जिले में है। ये कौवा पालघर की तनुजा नाम की एक औरत को 3 साल पहले घायल हालत में मिला था और तनुजा ने 15 दिन इस कौवे की देखभाल की थी, जिसके बाद ये कौवा इस परिवार के साथ ही रहने लग गया। और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये कौवा कुछ हिंदी के वर्ड्स बोल भी लेता है, जो सुनने में काफी इंसानी आवाज जैसे लगते हैं। ये कौवा सच में कुदरत का एक करिश्मा है। वैसे क्या तुमने इससे पहले ऐसा कौवा देखा? जरूर बताना।